हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने फ्रिज को मैं कैसे साफ़ करती हूँ आपको दिखाऊंगी अपनी वीडियो में। आप देख सकते हैं मेरा फ्रिज काफ़ी गंदा हो रखा है। मैंने 1 महीने से इसको साफ़ नहीं किया क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था, आप लोगों को दिखाना था कि मैं किस तरीके से अपने फ्रिज की सफाई करती हूँ। इसलिए मैंने इस बार 1 महीने तक बिल्कुल साफ़ नहीं किया अपने फ्रिज को, क्योंकि साफ़ फ्रिज को मैं और क्या साफ़ करके आपको दिखाऊंगी, इसलिए मैंने इसको गंदा होने दिया ताकि मैं वीडियो आसानी से बना सकूँ। सबसे पहले मैं इसको एक गंदे कपड़े से पोंछ लूँगी। जो मोटी मोटी गंदगी है वो अच्छे से निकल जाएगी और उसके बाद मैं इसको साफ़ करूँगी। उसका प्रोसेस भी मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, मैं अपने फ्रिज को साफ़ करने के लिए सर्फ एक्सेल लेती हूँ और उसमें लेमन को निचोड़ देती हूँ अच्छे से, और उसके बाद मैं अपने फ्रिज की जो है क्लीनिंग स्टार्ट करती हूँ। पहले मैं इसको तैयार कर लेती हूँ। और मेरा वो सफाई करने के लिए जो सर्फ एक्सेल है तैयार है, और अब मैं अपने फ्रिज की अच्छे से क्लीनिंग कर लूँगी। पहले मैंने फ्रिज को अपने जो है एक गंदे कपड़े से साफ़ कर लिया था, उसके बाद मैं इस सर्फ एक्सेल से अपने फ्रिज की सफाई करूँगी। पूरे फ्रिज की सफाई मैं इससे अच्छे तरह से करूँगी, और उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको बताती हूँ। फ्रिज की सफाई करने के बाद सर्फ एक्सेल से मैंने साफ़ कर लिया। उसके बाद मैं एक गीले कपड़े से फ्रिज को अच्छे से पोंछ लूँगी, अच्छे से साफ़ कर लूँगी, और उसके बाद मैं एक ड्राई क्लॉथ से फिर से फ्रिज को साफ़ करूँगी।
फ्रिज मैंने साफ़ कर दिया। अब उसके कंटेनर्स जो भी हैं, ये मैं साफ़ कर रही हूँ सारे एक एक करके। इनको मैं विम बार से साफ़ करती हूँ और अच्छे से इनको इससे मैं क्लीन कर लूँगी। एक एक करके मैं सारे आइटम ये जो है क्लीन कर लूँगी और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। अब मैं सारे कंटेनर्स को पाइप की हेल्प से खंगाल लूँगी। पाइप से सफाई करने में जो है सॉरी धुलाई करने में कंटेनर्स को इजी रहता है, मतलब मुझे भी इजी लगता है। सो इसलिए मैं पाइप से ही जो है इनकी धुलाई करती हूँ। सो मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी सारे कंटेनर्स को और फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ मैं क्या करती हूँ। अब मैं जो है सारे कंटेनर्स को एक सूखे कपड़े से जो है साफ़ कर लूँगी। जिस सूखे कपड़े से मैंने फ्रिज को साफ़ किया था उसी से मैं ये सारे कंटेनर्स जो है गीले हैं उनको पोंछ लूँगी अच्छे से और सुखा लूँगी। सो देखते जाइए आप। देखिए मेरा फ्रिज बिल्कुल साफ़ हो चुका है, नीट एंड क्लीन लग रहा है। ये फ्रिज जो है काफ़ी पुराना है बट इसको साफ़ करने के बाद ये थोड़ा सही दिखने लगता है। अब मैं नया फ्रिज लेने वाली हूँ बट फ़िलहाल इसी से काम चलाना पड़ेगा। ये था मेरा वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक यू।